गुड मॉर्निंग विद्यार्थी मित्रों, चैप्टर 7 एक्सरसाइज 7.9 बेटा गई वक्त आपने पूरी करी आखी आखी अने 7.10 ऊपर आगळ वधीए। 10 11 बे एक्सरसाइज बाकी छे, पछी सुवाधीए छे। ओके, थोड़ूक लांबू चैप्टर छे, लजी थोड़ोक समय लागशे। हवे एक्सरसाइज 10 नी अंदर नवी मेथड तो नहीं, पण आपणे पेलू आगळ धारता हता ने, भाई साइन एक्स बराबर टी, एक्स स्क्वेर बराबर टू टी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बस आवुं धारवानुं छे। 10 दाखला छे, बहु वधारे नथी, पण थोड़ी कैलक्युलेशन लांबी थशे एटले धारवानुं छे। धारो एटले बे प्रक्रिया, एक तो बेटा लिमिट बदलवी पड़े। धारो कि एक्सनी जगह हूँ आ टी स्क्वेर, एक्सनी जगह टी स्क्वेर धारूँ, तो लिमिट पहला जे एक्सना स्वरूपमां होय टीना स्वरूपमां फेरवू पड़े। आ नंबर वन। बीजू, आमां अचळ सी नथी आवतो, लिमिट आवे छे एटले छेल्ले आपणे मूकीने छूटी जवानुं नहीं, एनी बधानी किंमत मूकवी पड़े, સાદુરૂપ આપવું पड़े। એટલે બે કામ કમ્પ્લીટ કરવાના છે, એના કારણે 4-5 સ્ટેપનું સાદુરૂપ વધી જશે, બીજી કોઈ તકલીફ નથી। એટલે ખાસ ધ્યાન રાખવાનું છે અને વ્યવસ્થિત કામ કરવાનું છે। ચલો કરતા જઈએ એટલે ખબર પડતી જાય આપણને, અને બિલકુલ એમાં કન્ફ્યુઝ થવાની જરૂર નથી। 0-1 એક્સના છેદમાં એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ 1, એક્સરસાઇઝ 7.10। પહેલો, આઈ ઇઝ ઇક્વલ ટુ ઇન્ટ્રીગેશન 0-1 એક્સના છેદમાં એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ 1 ઇન્ટુ ડી એક્સ સ્ક્વેર। દાખલો બહુ સરળ છે, એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ 1નું વિકલન કરો તો વિધેય ઉપર વિકલન જેવી પરિસ્થિતિ થાય। એક્સ સ્ક્વેરનું વિકલન 2x, 1નું 0, એટલે ઉપર 2x લાવવું છે ને છે એક્સ, એટલે એક કામ કરો, 2 વડે ભાગો અને 2 વડે ગુણો, છેદમાં એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ 1 ઇન્ટુ ડી એક્સ। વિધેય ઉપર વિકલન થઈ ગયું તો જવાબ આવી જાય 1/2 લોગ મોડ ફંક્શન, એટલે એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ 1 0થી લઈને 1 મૂકો, કિંમત પણ મૂકી દેવાની લોગ, પહેલાં 1 મૂકો તો 1નો સ્ક્વેર 1+1 2 માઇનસ, હવે 0 મૂકો, 0નો સ્ક્વેર 0 એટલે લોગ 1, તો 1/2 બ્રેકેટમાં આવશે લોગ 2, લોગ 1 થઈ જાય 0, એટલે જવાબ બન્યો 1/2 લોગ 2। આ તમારો ફાઇનલ જવાબ, બસ આ સરળ હતું, કંઈ ધાર્યું નહીં એટલે 2-4 સ્ટેપમાં પતી ગયું। જો ધારવું પડશે તો સમય લાગશે, પણ કંઈ વાંધો નહીં, એટલો બધો પણ કંઈ પ્રોબ્લેમ નથી, નવું શીખવું જરૂરી છે, નાની એક્સરસાઇઝ છે, વધારે સમય વેસ્ટ નહીં થાય આપણી જોડે। આગળની વાત કરીએ, એક્ઝામ્પલ નંબર 2, 0-π/2 અંડરરૂટમાં sin φ, આઈ બરાબર ઇન્ટ્રીગેશન અંડરરૂટમાં sin φ, લિમિટ છે 0-π/2 cos5φ (d)φ। ઓકે, આવું આપેલું છે। હવે બે એકબીજાના વિરોધી તો છે જ, સાઇન ધારો તો એનું વિકલન કોસ થાય પડ્યું છે, કોસ ધારો તો એનું વિકલન સાઇન થાય પડ્યું છે, લગભગ બધું અવેલેબલ છે એટલે કંઈ ચિંતા નથી, પણ અઘરું કોણ તો અંડરરૂટમાં sin φ, તો એને જ ધારી લેવાય ને। ઓકે, હવે sin φ અંડરરૂટમાં છે એટલે આપણે આવું કહી શકાય કે sin φ બરાબર t², sin φ બરાબર t², કારણ કે અંડરરૂટ હતું એટલે t² કર્યું, કરી નાખો વિકલન, પહેલાં પતાવી દો, sin φ નું થઈ જશે cos φ, φ છે એટલે d φ, અહીંયા થીટા નથી, હો ભાઈ ભૂલથી ક્યાંક લખી દઉં તો એ φ જ સમજો બધામાં, cos φ ઇન્ટુ d φ, t² છે તો 2t ઇન્ટુ dt। ચલો એક વાર્તા તો પૂરી થઈ ગઈ, ધારી લીધું cos φ ઇન્ટુ d φ બરાબર કિંમત મળી ગઈ, પણ લિમિટ બદલવી પડે ને, પહેલાં જે લિમિટ હોય φ ની હોય, ભાઈ φ બરાબર 0 હતી પહેલાં, તો અહીંયા મૂકો sin φ ની જગ્યાએ 0, તો sin 0 ક્યાં હો, sin 0 ની કિંમત શું, 0, તો t² બરાબર 0 આવ્યો, એનો મતલબ t બરાબર 0 જ થાય। બીજી કિંમત છે π/2, એટલે આપણી જોડે વારંવાર થીટા થઈ જાય છે, φ બરાબર π/2 લખો, શું લખો, π/2, તો મૂકો sin π/2 ની કિંમત 1, એટલે t² ની કિંમત 1, એનો મતલબ કે t બરાબર 1, ક્લિયર, એટલે 0 અને 1 એવી રીતે બે લિમિટ આવી ગઈ બરાબર। હવે લિમિટ મૂકો અને દાખલામાં ફેરફાર કરવાનો પ્રયત્ન કરો, ઓકે, પણ કરી એક બે સ્ટેપ પછી, 0-π/2 હજી જૂનું જ રાખું છું, અંડરરૂટમાં sin φ છે, આ cos5 છે, ભવિષ્યમાં મારે એક જ cos ની જરૂર છે, એટલે એક cos રાખું, બીજા 4 અલગ કરી દઉં અને પછી d φ, ક્લિયર, હવે મૂકો લિમિટ અને ધીમે ધીમે આગળ વધો, તો 0-π/2 એટલે સામે 0-1 મળ્યું। ચલો sin φ શું છે, t² છે, પણ અંડરરૂટમાં છે એટલે t બની જાય, ઓકે,
कॉस की चार घात है एट लखी सकते कि भाई कॉस स्क्वेर फाय एरना स्क्वेर चलो कॉस फाय इंटू डी फाय एनु टू टी डी टी टू टी डी टी चलो जीरो थी वन टी कॉस स्क्वेर कॉस स्क्वेर एट अपनी जोड़े क्या गू हाँ कॉस स्क्वेर एट वन माइनस साइन स्क्वेर कारण आप साइन स्वरूप में किंमत जाए वन माइनस साइन स्क्वेर फाय અને એનો આપણી જોડે હોલ સ્ક્વેર અને આ છે ટુ ટી ડી ડી ચલો ટુને બહાર કાઢી લો આ ટી ઇન્ટુ ટી ભેગા થઈને ટી સ્ક્વેર વન માઇનસ સાઇન સ્ક્વેર સાઇન બરાબર ટી સ્ક્વેર છે એનો સ્ક્વેર એટલે ટીનો સ્ક્વેર છે એટલે ટીની ચાર ઘાત અને એનો હોલ સ્ક્વેર ઇન્ટુ ડી ટી ચલો ટુ છે લિમિટ જીરોથી વન ટી સ્ક્વેર છે બ્રેકેટ તોડો તો પહેલાં વનનો વર્ગ વન मध्यम पद टू टी चार अन टी चार घात वर्क करो टी आठ इंटू डी टी वार्ता पूरी आग बढ़ो टी स्क्वेर ने अंदर गुणी नाखो टू है ओके चलो बधु थी गयु अपनी जोड़े टी स्क्वेर ने अंदर पर हजी संकलन नहीं करता पहले अंदर गुणी नाखो तो जीरो थी वन वन जोड़े करो तो टी स्क्वेर टू टी छ दस इंटू डी टी कारण के सरवाड़ो थे आधार सरखो घातन सरवाड़ो कहीं नहीं बे घात चार ने बे छ घात आठ ने बे दस घात चलो टू टी स्क्वेर है तो घात एक वधे वधेली घात नीचे घात एक वधे वधेली घात नीचे अने घात एक वधे वधेली घात नीचे जीरो थी लईन वन चलो टू मूकवा मंडो किंमत पहला ज्या ज्या टी देखाय त्या बधे वन मूको तो वन तो संख्या पोते ज रहे ने वन बाय थ्री टू बाय सेवन अन वन बाय इलेवन टी गमे तेटली घात हो वन तो वन ज रहे अने जीरो मूको तो बेटा टी पोते जीरो है तेणे तेण पदों पोते जीरो थी जाए लखवा कोई जरूर नहीं हम आ त्रणना सॉल्यूशन लसा लेव पड़े अगियार गुण्या सात गुण्या त्रण तो कैलक्युलेटर वापरिए अगियार गुण्या सात गुण्या त्रण तो अगियार गुण्या सात गुण्या त्रण जवाब आए बसो एकत्रीस अहीं त्रण है एट अगियार गुण्या सात सित्योतेर वड़े गुणो अहीं बे छे एटले सात छे नीचे अगियार तरी तेत्रीस ने बे वडे गुणो तेत्रीस दू छसठ अहीं अगियार छे सात तरी एकवीस ने एक वडे गुणो एटले एकवीस तो कर नाखो सित्योतेर माइनस छसठ अगियार प्लस एकवीस बत्रीस गुण्या बे एटले चौसठ उपर आवे अने बसो एकत्रीस नीचे आवे आ मेक्सिमम सादुरूप मारथी थतुं हतुं एटलू आपी दीधुं समझी जाए ओके सरल छे बेटा गभरावानी कंई जरूर नथी अने कोई प्रकारनी चिंता करवानी जरूर नथी आवडी जाय एवुं छे सादुरूप पोतपोतानी रीते आपजो तमने जे अनुकूल लागे पहेला बे वडे गुणी दो पछी लसा लो तोय ओके पहेला मारी जेवुं करीने पछी लो सादु कैलक्युलेटर एलाउड छे एटले तमने एनी बाबतमां कोई डिस्टर्बन्स थशे नहीं एक्जाम्पल नंबर त्रण जीरो थी वन साइन इनवर्स लिमिट आवी छे आई बराबर जीरो थी वन दाखला थोड़ा लांबा छे एटले स्पेस वधारे रोके टू एक्स ना छेद में वन प्लस एक्स स्क्वेर इंटू डी एक्स आ चेप्टर नंबर टू जो आयो पण संकलन नड़े साइन इनवर्स छे एटले अंदर एवं धारो कि साइन आवे साइन इनवर्स ने साइन उड़ी जाए बात साची खोटी एटले काम पूरु तो साइन इनवर्स ने साइन उड़ी जाए एवो प्रयत्न करवा माटे एक्स बराबर एक ज ऑप्शन है भाई टेन थीटा लो तो विकलन करो तो एक्स नू डी एक्स ने टेन थीटा नू सेक्स स्क्वेर थीटा इंटू डी थीटा चलो थी गयू धार्यू काम पूरू धार्यू तो लिमिट बदलो एक्स बराबर टेन थीटा है तो भविष्य में थीटा की किंमत लावी हो तो टेन सामे जाए तो टेन इनवर्स एक्स थाय चलो मूको तमे एक्स बराबर जीरो है पहला तमारी जोड़े तो टेन नी वेल्यू एक्स नी जगह जीरो मूको तो क्या खूणा आग जीरो तो थीटा टेन नी वेल्यू जीरो जीरो आगे एक्स बराबर वन तो चलो टेन नी वेल्यू वन क्या खूणा आग तो पिस्तालीस आग तो एने कहवाय पाई बाय फोर थीटा बराबर पिस्तालीस आग तो एने शू कहवाय पाई बाय फोर क्लियर चलो आ बधुं ज कम्प्लीट थी गयु किंमत मूकवानी शुरुआत करो तो आई बराबर इंटीग्रेशन जीरो थी जीरो पाई बाय फोर थी जाए चलो साइन इनवर्स अंदर बधुज मूकी दो टेन थीटा अपॉन वन प्लस टेन स्क्वेर थीटा इंटू डीएक्स है तो शू है भाई डीएक्स में सेक्स स्क्वेर थीटा इंटू डी थीटा चलो लिमिट जीरो थी पाई बाय फोर
साइन इनवर्स आखू सूत्र बनू साइन टू थीटा नू अने सेक्स स्क्वेर थीटा डी थीटा एम नाम साइन इनवर्स साइन कैंसल जीरो थी पाई बाय फोर वध्यू शू टू थीटा अने बीजू शू छे सेक्स स्क्वेर थीटा इन टू डी थीटा चलो टू तो बार आई जाए जीरो थी पाई बाय फोर वध्यू थीटा इन टू सेक्स स्क्वेर थीटा इन टू डी थीटा संकलन में गुणाकारनो नियम आयो भाई शेनो नियम गुणाकारनो नियम जाणो छो करो ब्रेकेट सिक्वन्स ओके है पहला थीटा आए पची सेक्स स्क्वेर थीटा आए तो पहलू पड़ू रहे सेक्स स्क्वेर थीटा संकलन टेन थीटा वच्चे माइनस संकलन बारनू तो आवशे थीटा विकलन वन सेक्स स्क्वेर थीटा संकलन टेन थीटा ओके डी थीटा तो थी गयु संकलन पूरु जीरो थी लाइन पाई बाय फोर आनु डी थीटा बाकी चलो टू ब्रेकेट में फरी थी थीटा इन टू टेन थीटा टेन थीटा नु संकलन ही आवड़े छे लॉग सेक थीटा लिमिट जीरो थी लाइन पाई बाय फोर मुकवी पड़ से किंमत चलो टू तो बार ज छे टू ने रेवा दो ब्रेकेट में चालू करो थीटा ने जगह पाई बाय फोर एटले पहेलू थीटा ने जगह पाई बाय फोर टेन पाई बाय फोर टेन पिस्तालीस की किंमत वन लखवानी जरूर नहीं माइनस लॉग सेक पाई बाय फोर कॉस पाई बाय फोर की किंमत वन बाय रूट टू तो सेकनी ऊंधी थी जाए वन बाय रूट टू ऊंधू रूट टू आ खाली पाई बाय फोर की किंमतों मूकी माइनस हवे जीरो मूको थीटा पोते जीरो पद ज जीरो थी गयु चलो लॉग सेक जीरो कॉस जीरो की किंमत वन तो एनु व्यस्तय वन ज एटले सेक जीरो नी ए वन पण लॉग वन पोते पाछू केवू जीरो तो बन्ने पद जीरो आया तो पाछळनू तो भूली ज जाओ तो टू ने अंदर गुणी दो तो टू गुणिया पाई बाय फोर माइनस टू लॉग रूट टू छे तो आवुं लखाय बे नी वन बाय टू घात चलो बे वडे उड़ी जाए बे दू चार एटले पाई बाय टू टू वन बाय टू घात आगळ आई जाए लॉग में अने लॉग टू वध्युं पाछा टू टू ही गया एटले पाई बाय टू माइनस लॉग टू आ फाइनल आंसर सादुरूप आपी दीधुं जे रीते अनुकूल आए एम एक बे पद आगा पाछा थाय पण तमारे तमारी रीते सादुरूप आपी देवानुं जवाब बेटा मेक्सिमम सेटिस्फाइड थतो होय एवुं लावानुं ઘણીવાર પાછળ બહુ જ કોમ્પ્લિકેટેડ કોમન લાઈન કર્યું એવું ના કરો તો ચાલે એવું જરૂરી નથી પણ હા આનાથી વિશેષ સાદુરૂપ ના થાય ઓકે પણ પેલું ટુ ગુણવાથી ફરક પડે છે એટલે ગુણવું જરૂરી છે ક્લિયર એટલે જેટલું થતું એટલું કરી નાખવાનું બાકી કોઈ ચિંતા નહીં નંબર ચાર આઈ ઇઝ ઇક્વલ ટુ ઇન્ટિગ્રેશન જીરોથી ટુ એક્સ અંડર રૂટમાં એક્સ પ્લસ ટુ ઇન્ટુ ડીએક્સ જીરોથી ટુ x अंडर रूट में x प्लस टू इंटू डी एक्स चलो x अंडर रूट में x प्लस टू इंटू डी एक्स है अपने जोड़े तो शू धारवू है तो ब्रेकेट में बुक में ज कही दीदू है कि भाई x प्लस टू बराबर टी स्क्वेर लेजो एमने ना कीधु होत तो अंडर रूट ने ज पकड़ता अपने तो x प्लस टू बराबर टी स्क्वेर लीधु तो हूँ x ने करता बनाऊँ तो टू सामे जाए भविष्य में काम में आए विकलन करो x नू वन टू नू तो जीरो એટલે એક્સનું વન અને એક્સ છે ત્યાં ડીએક્સ ટી સ્ક્વેર છે તો ટુ ટી ઇન્ટુ ડી ટી કમ્પ્લીટ લિમિટ બદલવી પડશે પહેલાં એક્સ બરાબર જીરો હતો છે જીરો તો જીરો મૂકો અહીંયા તો જીરો પ્લસ ટુ એટલે ટી સ્ક્વેર બરાબર ટુ એનો મતલબ ટી બરાબર રૂટ ટુ પછી એક્સ બરાબર બીજી લિમિટ છે ટુની તો ટુ મૂકો તો ટુ પ્લસ ટુ ફોર તો ટી સ્ક્વેર બરાબર ફોર એનો મતલબ ટી બરાબર ટુ ક્લિયર चलो बे लिमिट मिली गई बाकी बधु ऑल राइट ओके छे तो आई बराबर लिमिट थाय भाई रूट टू थी टू रूट टू थी टू चलो एक्स की जगह हमणां ज वात करी टी स्क्वेर माइनस टू लखाय आना बराबर टी स्क्वेर छे एटले टी थी जाए डीएक्स छे एना बराबर आपणे लई आया छे टू टी इंटू डी टी थी जाए चलो सौथी पहेला आ टू छे ने पकड़ीने बहार काढो रूट टू इंटू टू टी इंटू टी टी स्क्वेर टी स्क्वेर टी स्क्वेर जोड़े टकराय तो टी नी चार घात टू छे टी स्क्वेर वडे गुणाय इन टू डी टी अहींयाथी हूँ मानु छूँ त्यां सुधी हवे तमने आवडे घात एक वधे एटले टी नी पांच घातना छेद में पांच माइनस टू टी नी त्रण घातना छेद में त्रण अने लिमिट तो रूट टू थी टू छे एटले आपणे ए स्वरूप में ए संजोगों में लखी शकाय एटले कामकाज बोलो छे सरळ एटले चौथो दाखलो थोड़ोक बाकी राख्यो छे तमारी माटे तमे थोड़ू जाते करो દાખલાને થોડા સ્ટેપ વધારે છે એટલે અઘરા નથી ના આવડે એવા પણ નથી એના કારણે થોડું લાંબુ થાય છે પણ પહેલી વાર હેવી ડોઝ નથી લેવો કાલ આપણે મેક્સિમમ ટ્રાય કરીએ કે એક્સરસાઇઝ પૂરી જ થઈ જાય
ओके, એટલે આપણે ઘણું બધું કવર કરી શકીએ. એક્સરસાઇઝ 7.10 ટોટલ 4 દાખલા કમ્પ્લીટ કર્યા છે. ચારે ચાર બેટા ઘરેથી વ્યવસ્થિત રીતે પ્રિપેરેશન અને તૈયારી કરવાની છે. બાકીનું કાલના વિડીયોમાં જોઈશું. આજે અહીંયા સુધી કમ્પ્લીટલી રેડી કરો. થેન્ક યુ.